हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं साउंड टेस्टिंग करने वाला हूँ गाइस Redmi A2 फ़ोन में। ठीक है गाइस, अगर आप लोग Redmi A2 फ़ोन लेने वाले हो और आपको जो है सिर्फ वीडियोस या मूवीज़ या म्यूज़िक वगैरह सुनने के लिए जो है Redmi का A2 लेना है, तो इसलिए गाइस आज मैं साउंड टेस्टिंग करने वाला हूँ Redmi A2 फ़ोन को। इसलिए गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए, और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं यहाँ पर कुछ रिंगटोन सुनाने वाला हूँ आप लोगों को। तो आप लोगों को कमेंट में बता देना है कि इसका साउंड जो है किस तरीके का आप लोगों को सुनने को मिलेगा। तो लास्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि इसका साउंड जो है वो कुछ किस तरीके का है, आप लोगों को बेस कैसा मिलेगा या आप लोगों को क्लैरिटी कैसा मिलेगा, लाउडनेस कैसा मिलेगा, आप लोगों के वीडियो देखने के लिए फ़ोन कितना अच्छा होगा, ये सब जो है मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले सेटिंग्स में जाएंगे, उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में जाएंगे और यहाँ पर वॉल्यूम देख सकते हैं मैंने मैक्स करके रखा है। और यहाँ पर हम रिंगटोन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर ऑल रिंगटोन्स पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर मैं ऑल रिंगटोन्स पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही यहाँ पर जितने भी फ़ोन में रिंगटोन होंगे सब यहाँ पर शो हो गए, देख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को यूट्यूब के कुछ गाने भी सुना के दिखाऊंगा गाइस, तो आप लोग वीडियो पे बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए गाइस। तो चलिए अभी हम आपको कुछ रिंगटोन सुनाते हैं, उसके बाद जो है आप लोगों को यूट्यूब में गाने भी सुना के दिखा देंगे। तो यहाँ पर मैं रिंगटोन को प्ले करने वाला हूँ गाइस। तो सुना गाइस आप लोगों ने, कुछ इस तरीके का जो है आप लोगों को साउंड सुनने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर रिंगटोन में जब मैंने सुना गाइस, मैं आप लोगों को लाइव बता देता हूँ रिंगटोन के बारे में। यहाँ पर जो बेस है एकदम जीरो है, बेस थोड़ा भी नहीं मिलता है आप लोगों को इस फ़ोन में। और साउंड जो है यहाँ पर बहुत ही पतला सुनने को मिलेगा आप लोगों को, एकदम पतला साउंड है रिंगटोन में। ठीक है, अभी तक हमने यूट्यूब में चेक नहीं किया तो मैं आप लोगों को रिंगटोन के बारे में बता रहा हूँ। एकदम पतला साउंड है और आप लोगों को बेस थोड़ा भी सुनने को नहीं मिलेगा। साउंड जो है लाउड है, लेकिन साउंड का जो क्वालिटी है वो एकदम कान में लगने वाला क्वालिटी है गाइस। मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूँ ये। अभी जो है हम यूट्यूब में गाने वगैरह चला के दिखाएंगे गाइस। तो चलिए यूट्यूब को ऑन करते हैं हम। तो यहाँ पर मैं यूट्यूब को ऑन कर लेता हूँ और आप लोगों को जो है चला के दिखा देता हूँ। देख सकते हैं यूट्यूब को मैंने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पर मैंने सॉन्ग जो है पहले से ही लगा के रखा दिया है गाइस। तो अभी जो है आप लोगों को मैं सॉन्ग सुनाने वाला हूँ और आप लोग साउंड क्वालिटी का पता कर लीजिए कैसा है और कमेंट करके ज़रूर से बता दीजिए गाइस। तो सुना गाइस आप लोगों ने, कुछ इस तरीके का साउंड मिलता है यूट्यूब में जो है वो साउंड बहुत ही अच्छा लगा मुझे पर्सनली। ठीक है, क्योंकि यूट्यूब का जो साउंड है वो अच्छा है, आप लोगों को बेस भी थोड़ा सा मिल जाएगा। और साउंड जो है यूट्यूब में ये पतला ही है, लेकिन रिंगटोन्स की जैसा नहीं है गाइस। यूट्यूब में वीडियोस देखने में आप लोगों को बहुत ही अच्छा लग जाएगा। ठीक है गाइस, यूट्यूब में साउंड अभी चेंज हो गया है, रिंगटोन में चेंज होता है और यूट्यूब में कुछ अलग तरीके का साउंड आता है, यूट्यूब में अच्छा लगता है। ठीक है गाइस, तो यूट्यूब में बेस भी थोड़ा मिलेगा, लाउडनेस भी बहुत है, लेकिन साउंड जो है इतना हार्ड नहीं है, इतना भारी साउंड नहीं, एकदम पतला साउंड जो आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके का है गाइस Redmi A2 का साउंड टेस्टिंग मैंने कर दिया है। कुछ इस तरीके का साउंड आप लोगों को सुनने को मिल जाएगा। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।